बे पर को क्यों चढ़ा जा रहा, क्या हो गया? डॉक्टर साहब खांसी हो रही बढ़िया वाली, दवाई दे देते हैं। दवाई ले जा ले, आराम हो भी जाएगा। बहुत नहीं बढ़िया आराम होगा, जा। डॉक्टर साहब देखो जरा, डॉक्टर साहब ने खांसी की दवाई दी, ठीक है नहीं हो? दवाई तो सही है, सुबह शाम ले लियो गर्म पानी से, ठीक है नहीं? चलो आराम हो जाएगा आराम? आराम बिल्कुल एकदम होगा। यार हो तो रही है खांसी, सर डॉक्टर साहब ने दस्तों की दवाई क्यों दी? डॉक्टर साहब से पूछ कर। डॉक्टर साहब, वो जो भी पेशेंट आया था उसको थी तो खांसी, लेकिन तुमने उसको दस्तों की दवाई क्यों दी? यही तो लगे को जिभी तो मेरे चेले कामयाब हो। कैसे जी? उसको इतने 10 लग जाएंगे, इतना 10 लग जाएंगे कि 10 फ्रिज खांस तो सोचोगा वो।